हेलो फ्रेंड्स। दोस्तों, आप में से बहुतों ने मेरे से ये सवाल किया है कि भाई कौन सा कैमरा यूज करते हो, मोबाइल से करते हो या फिर कैमरे से करते हो, बताओ। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि मैं कौन सा कैमरा यूज करता हूँ। दोस्तों, मैं यूज करता हूँ ये डीएसएलआर, निकॉन का D3300 डीएसएलआर है। ये मैं यही यूज करता हूँ और मैं बहुत पहले एक अनबॉक्सिंग वीडियो भी बनाया है इसका। मैं वो आज आपको दिखाऊंगा कि इसके अनबॉक्सिंग में क्या क्या मिलता है, बॉक्स कंटेंट क्या है। काफी टाइम पहले मैं इसको खरीदा है, काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ और जो आप वीडियो देखते हैं इससे ही देखते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका अनबॉक्सिंग वीडियो क्या क्या मिलता है इसके साथ। ठीक है, तो इस वीडियो के एंड तक देखते रहिए। दिस इज शिबू एंड यू आर वाचिंग गेटवे ऑफ टेक। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको भी दबाइए। दोस्तों, मैं बहुत दिनों से इसको यूज कर रहा हूँ। ठीक है, मैं इसको 2-3 महीने पहले खरीदा है। अनबॉक्सिंग वीडियो भी बहुत पुराना है, 2-3 महीने ही पहले बनाया था। तो फिर भी आप देख लीजिए, क्योंकि आप में से बहुत उन्हें जानना चाहते हैं कि मैं एक्चुअली कौन सा कैमरा यूज करता हूँ या मोबाइल से करता हूँ। नहीं दोस्तों, मैं मोबाइल से नहीं करता, मैं अपने इसी कैमरे से करता हूँ। अभी जो आप जो वीडियो देख रहे हैं ये मेरा सेकेंडरी कैमरा है। ठीक है, ये भी निकॉन का कूलपिक्स है, निकॉन कूलपिक्स L820, जो मैं 3-4 साल पहले लिया था, कोलकाता से लिया था, एक मॉल से लिया था। ठीक है, लेकिन अभी मैं इसी कैमरे से रिकॉर्ड करता हूँ। आज का वीडियो सिर्फ इसी कैमरे से हो रहा है, दूसरे कैमरे से, ताकि मैं आपको ये कैमरा दिखा सकूं। ठीक है, वरना जो बाकी जो वीडियो होता है वो मैं इसी कैमरे से करता हूँ। ये कैमरा मैं यूज नहीं करता, ये वाला जो आप देख रहे हो वो कैमरा मैं यूज ही नहीं करता। ये पहले यूज करता था, फोटो खींचता था। वीडियो अच्छा है, इसका भी वीडियो फुल HD में होता है, लेकिन मैं डीएसएलआर ही पसंद करता हूँ क्योंकि इसमें मैनुअली हर एक चीज सेट कर सकता हूँ। इसमें सब ऑटो होता है। अभी जो देख रहे हो ऑटो हो रहा है, पता नहीं आप कितना देख पा रहे हो, लेकिन जो भी है ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि अनबॉक्सिंग वीडियो क्या क्या मिलता है इसके साथ। ठीक है, तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग वीडियो। मैंने इसको फ्लिपकार्ट से लिया है 22,250 रुपये में। ये कुरियर बॉक्स है फ्लिपकार्ट से जो मुझे मिला है। तो पहले इस बॉक्स को ओपन करना होगा। ठीक है, तो चलिए ओपन करते हैं इस बॉक्स को। चलिए काटते हैं बॉक्स को, देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या है। चलो ओपन हो जा। चलो ये तो ओपन हो रहा है। अभी देखते हैं इसके अंदर क्या क्या निकलता है। मुझे पता नहीं कि इसके साथ बैग आएगा कि नहीं। ये है बॉक्स, कैमरा बॉक्स, यही है कैमरा का पैकेट। चलो इसके साथ तो एक बॉक्स के साथ बैग भी आता है, साइड में लगा हुआ है, आप देख सकते हैं सामने से। यह बॉक्स काले रंग का बॉक्स और पीछे की ओर कैमरा का बॉडी है, साथ में लेयर्स है। ठीक है, तो चलो पहले प्लास्टिक को खोलते हैं। बहुत सारा प्लास्टिक दिया है, बहुत सारा प्लास्टिक है। चलो और भी है प्लास्टिक। भाई और कितना प्लास्टिक, जल्दी निकाल। तो दोस्तों ये है कैमरा का बैग है, कैरी बैग, जो आप यूज कर सकते हैं। कैमरा को कभी भी ले जाना हो तो इसमें कैरी करके ले जा सकते हैं। ये है मेमोरी कार्ड, ये मेमोरी कार्ड दिया है। अभी सील को भी ओपन करना है ताकि हम अंदर देख पाए। साथ में एक यूजर मैनुअल CD भी है। यूजर मैनुअल CD के साथ हम इसको सीख सकते हैं कैमरे को यूज करना। ठीक है, चलो सील करते हैं, ब्रेक करते हैं इस सील को ताकि हम अंदर देख पाए। चलो ब्रेक हो गया सील। हो जा। ये कुछ बुकलेट है, मैनुअल बुकलेट वगैरह कुछ दिया है। वारंटी कार्ड है। ये कुछ और यूजर मैनुअल गाइड है। ये लेंस है, डबल रैप में दिया है लेंस को। ये चार्जर है। ये केबल और स्ट्रैप वगैरह है, कैमरे के साथ लगता है। कुछ और भी कैमरा और बैटरी है। और ये है मेन पार्ट कैमरा, ये कैमरा का बॉडी है। चलो इसको रख देते हैं साइड में, ओपन करते हैं कैमरा को, देखते हैं कैमरा कैसा है। तो दोस्तों ये रहा निकॉन का D3300 कैमरा DSLR, मेरा पहला DSLR। मुझे निकॉन ही ज़्यादा पसंद है, मैं पहले से ही निकॉन यूज़ करता हूँ तो मुझे निकॉन ही ज़्यादा पसंद है। दोस्तों ये है लेंस, हमें इसके साथ लेंस मिला है, किट लेंस है। 18-55 mm का लेंस, जो किट लेंस होता है वही लेंस है। मुझे यही चाहिए, ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। वीडियो शूट के लिए यही अच्छा है। जो रूम में मैं वीडियो शूट करूँगा
उसके लिए यही अच्छा है। इसको फिर कैमरे के साथ लगाना है। चलो अटैच करके देखते हैं कैमरे के साथ। तो हो गया दोस्तों, लग गया ये कैमरा के साथ लेंस। ओपन करके देखते हैं लेंस के साथ। तो दोस्तों ये है निकॉन का D3300 कैमरा विथ किट लेंस 18 एंड 55 mm का। जो किट लेंस है वही है। तो दोस्तों आप जान गए होंगे कि मैं कौन सा कैमरा यूज़ करता हूँ। D3300 DSLR है निकॉन का। तो दोस्तों आप अब जान गए होंगे कि मैं कौन सा कैमरा यूज करता हूँ। मैं यूज करता हूँ यही कैमरा, ठीक है। तो इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मैं आगे ऐसे और भी वीडियो लेके आऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड विद अस। जय हिंद।